अक्कू एक गिलास पानी ला तो। हाँ पापा। भूकंप भागो। अरे क्या हो रहा? ब्रेकिंग न्यूज, इंदौर शहर में भारी भूकंप का झटका महसूस हुआ। सूत्रों के अनुसार ये अभी तक का सबसे बड़ा भूकंप का झटका है। मम्मी बेटा भूकंप, भागो जल्दी भागो, बिल्डिंग गिर रही है। भूकंप भूकंप। अरे लगता है बिल्डिंग गिरने वाली है। लगता है हम सब लोग मरने वाले। अब अपनी अपनी आखिरी विश मांग लेते हैं। PS5 भाई विराट कोहली से एक बार मिला। मेरे को तो कोई ऐसी साड़ी चाहिए जल्दी दो। अरे क्या हुआ, इतनी चिल्ला चोट क्यों हो रही है? पापा बिल्डिंग गिरने वाली है, भूकंप आया है। भूकंप कहाँ? अरे पापा वो ऊपर। अबे गधे, वो तो मैंने छीका था। क्या चीखा था? अबे यार खामखा टाइम खराब कर दिया, गर्लफ्रेंड से मिलने जा रहा था। चल यार जोर से चीखते हैं।